ये लड़की इस जंगल में पोटी करने आती है, जो कि अपना कपड़ा निकाल कर फेंक देती है और वहीं पर ये आदमी धीरे धीरे आता है और इसका कपड़ा सुग लेता है, फिर वहीं पर लूटने लगता है। फिर आगे इस आदमी के साथ तो बहुत बुरा होता है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा पापा चाहते हैं कि मेरा बेटा हर को एक बुलंदी छूले पर आज हम देखते हैं कि इस बेचारे पापा के लिए कितने लोग लाइक करके सब्सक्राइब फॉलो करेंगे और कमेंट में लव यू पापा लिखेंगे और पत्थर दिल वाला वीडियो को अभी छोड़ दे। फिर ये आदमी वहीं पर बेहोश हो जाती है और लड़की कपड़ा लेकर चली जाती है।